फैक्ट नंबर 1, एक नवजन्मा कंगारू केवल एक इंच का होता है। फैक्ट नंबर 2, डॉल्फिन समुद्री मछली सोते समय अपनी एक आंख खुली रखती है। फैक्ट नंबर 3, मगरमच्छ ना तो अपनी जुबान हिला सकते हैं और ना ही चबा सकते हैं। फैक्ट नंबर 4, ऊंट के दूध से दही नहीं जम। फैक्ट नंबर 5, ऊंट 3 मिनट से कम समय में 90 लीटर पानी पी सकता है। फैक्ट नंबर 6, बिल्ली के कान में 32 मांसपेशियां होती है। फैक्ट नंबर 7, समुद्रों में पाए जाने वाली एल्गी दुनिया की 50% ऑक्सीजन पैदा करती है। फैक्ट नंबर 8, सांप लगातार 3 साल तक सो सकते हैं। फैक्ट नंबर 9, वह 1.5 फुट लंबी छलांग लगा सकते हैं। फैक्ट नंबर 10, बंदरों व मनुष्यों का 98% DNA आपस में मिलता है।